लड़की को देखिए दोस्तों, ये लड़की इस लड़की को इतने सारे पैसे और ये फोन देकर चली जाती है। उसके बाद ये लड़का बोलता है इतने सारे पैसे और ये फोन। उसके बाद ये लड़का ये फोन और ये पैसे लेकर भागने वाला होता है। अभी ये दोनों लड़के आकर इस लड़के को बोलते हैं तुमने यहाँ किसी लड़की को भागते हुए देखा है? क्रीम कलर का कोट पहना हुआ था। उसके बाद ये लड़का बोलता है मैंने यहाँ किसी लड़की को नहीं देखा है। उसके बाद ये लड़की यहाँ आकर देखती है तो वो लड़का नहीं होता है। अभी ये लड़का आकर इस लड़की को जोर से एक थप्पड़ मारता है। आगे इस वीडियो में क्या हुई है जानने से पहले ये महादेव वीडियो को जो भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उनके माता पिता को हमेशा कुछ रखना और आप लोग कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जोर से लिख देना। उसके बाद ये लड़का आकर इस दोनों लड़के के सामने बंदूक बताकर इस लड़की को बचा लेता है। उसके बाद ये लड़की इस लड़की को बोलती है आपको कैसे पता चला कि ये दोनों लड़के मेरे साथ कुछ गलत करने वाले हैं? उसके बाद ये लड़का बोलता है मैंने इस फोन में सारी रिकॉर्डिंग सुन ली थी।